बिसमीकुम सामिया कर आज हम आपको बल्ले से तकरीबा सात से आठ मिनट की ड्राइव है सिंगिंग रिंगिंग ट्री ये एक तारीखी मुकाम है और यहाँ पे दो हज़ार सात में आ, लोहे के पाइप के साथ एक दरखत तामीर किया गया है आ, जिसके मतलब कहा जाता है कि इसमें से हवा जब क्रॉस करती है तो मुख्तलफ़ुम की मौसीकी की आवाज़ सुनाई देती है कुछ लोग ये भी कहते हैं कि कुछ ड्रोनी किस्म की आवाज़ सुनाई देती है तो आज हमने सोचा कि क्यों ना इस जगह पर मुकाम पे आपको विज़िट कराया जाए और ख़ुद भी देखा जाए कि किस किस्म की आवाज़ें यहाँ से सुनाई देती हैं तो क्योंकि यहाँ पे हवा का प्रेशर भी काफ़ी ज़्यादा है तो चलें चलते हैं होप आप लोग इन्जॉय करेंगे आज हम मैं आपको लेके चलता हूँ बरले से तरफ अगर आप जाएंगे तो रस्ते में एक जगह आती है जिसका नाम है सिंगिंग रिंगिंग ट्री ये काफी थोड़ी सी हाइट पे जगह है और यहाँ से आपको बरले शहर का व्यू बहुत अच्छा नजर आएगा और बहुत नाइस सीनरी है यहाँ पे तो मैं आपको नेविगेशन की जो है पिक्चर वो इसमें वीडियो में ऐड कर दी है अगर आप बरले से जो की तरफ नेविगेशन में जाएंगे तो रस्ते में ये जगह आती है तो आइए देखते हैं तो उम्मीद है आपको ये पसंद आएगी जगह। लेट्स गो एंड चेक इट आउट वी आर गोना बी चेक आवर न्यू डीजीआई आई विल सी हाउ इज इट वर्क हाउ वर्क्स फॉर इट लेट्स गो जी हवा बहुत तेज चल रही है और काफ़ी ठंड भी है हालांकि सूरज निकला हुआ है और माशाल्लाह से काफ़ी खूबसूरत जो है वो व्यू यहाँ से नज़र आ रहा है आ, मेरे लेफ्ट हैंड पे ये कुछ बोर्ड पे कुछ तारीखी इसके हिस्टोरिकल मालूम कुछ लिखी हुई है चले आए देखते हैं क्राउन पॉइंट पंद्रह सौ सदी में कुछ यहाँ की तारीख है यानी इसका मतलब है कि बहुत ही ये कदीम तरीन इलाक़ा है गाड़ी जो है मैंने यहाँ पार्क कर दी है और हम लोग वॉक करके जो ट्री है उसकी जानब चलते हैं देख सकते हैं आप बर्ले शहर का व्यू यहाँ से कर सकते हैं तो आप देख सकते हैं कि बरले शहर यहाँ से किस तरह नज़र आता है तो हमने वहाँ जाना है सिंगिंग जो ट्री है वो वहाँ पे है लग रहा है मुझे पहुँचने के लिए तो नाजरीन हो पे आप इंजॉय कर रहे होंगे और हम जल्दी वहाँ पे पहुँच के जो है आपको जीत आगे का जो है जी हाँ हम अब जो है वो इसके करीब पहुँच चुके हैं और इसकी ख़ासियत आपको बताते चलें कि शायद आप महसूस कर रहे होंगे कि ये इसके अंदर से हवा क्रॉस कर रही है इन सब पाइपों के अंदर से और इसमें से एक किस्म की मौसीक़ी की जो आवाज़ जो है वो आप शायद आ, सुन पा रहे होंगे इस वक्त हम तो बहुत क्लियरली इसको सुन रहे हैं तो इसीलिए इस जगह का नाम है सिंगिंग विंगिंग ट्री सिंगिंग विंगिंग ट्री तो क्योंकि ये हाइट पे है और इस जगह पे हवा का जो है वो बहुत ज्यादा दबाव है किस्म की आवाज महसूस हो रही शायद इसी वजह से इस जगह का नाम जो है वो सिंगिंग रखा गया क्योंकि ये जो दरख्त बनाया है उन्होंने की तरफ चलते हैं बहुत ज़्यादा सर्दी हो रही है और आ, मुझे जो है वो तो काफ़ी ठंड है जी भाई बहनों उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी अपना बहुत ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफिज़